नमस्ते दोस्तों। आज हम जंगल की एक प्यारी सी कहानी सुनने वाले हैं। भोलू बंदर, मन्नू मगरमच्छ और मिट्ठू मोर की दोस्ती की कहानी। चलिए शुरू करते हैं। सुबह का चमकता जंगल और धूप में चमकती नदी, नज़ारा बहुत प्यारा लग रहा था। भोलू बंदर एक लंबी शाख से झूलकर मुस्कुराते हुए नजर आया। नदी के पानी से मन्नू मगरमच्छ प्यार से झांक रहा था। आज वो बहुत खुश लग रहा था। आसमान में पंख फैलाए पक्षी उड़ रहे थे। पूरा जंगल शांत और सुंदर था। भोलू ने मजाक में एक केले का छिलका नदी में फेंक दिया। हंसी रोक नहीं पा रहा था। ये देखकर मन्नू जोर से हंस पड़ा। दोनों की दोस्ती और गहरी होती जा रही थी। भोलू पेड़ की शाख से झुककर मन्नू से बात करने लगा। मन्नू ने खुशी से सर उठाकर जवाब दिया। दोनों में प्यारा सा संवाद चल रहा था। दोनों इतना हंसे कि नदी के किनारे आवाज गूंज उठी। कैमरा उनके मुस्कुराते चेहरों पर रुक गया। दोस्ती की चमक साफ दिख रही थी। उनके बीच से एक रंग बिरंगी तितली उड़कर निकल गई। भोलू ने मन्नू को एक फल दिया, दोस्ती का नया शगुन जैसे। मन्नू ने खुशी खुशी फल लिया और बड़ा सा स्माइल दिया। भोलू ने खुशी में अपनी पूंछ हिलाई, जैसे कह रहा हो, दोस्त हो तो ऐसे। सनलाइट नदी पर चमक रही थी और उनकी दोस्ती की शुरुआत और भी खूबसूरत लग रही थी। मन्नू ने प्यार से बोला, भोलू, चाहो तो मेरी पीठ पर बैठकर नदी पार कर सकते हो। भोलू खुशी में उछल पड़ा और सीधा मन्नू की पीठ पर चढ़ गया। दोनों धीरे धीरे नदी क्रॉस करने लगे। पानी में नरम नरम लहरें बनती जा रही थीं। नीचे रंग बिरंगी मछलियां आराम से तैर रही थीं। पेड़ों पर छोटे पक्षी खुश होकर चहक रहे थे। भोलू आसपास देखकर खुशी से मुस्कुराता रहा। मन्नू बहुत संभलकर धीरे धीरे तैर रहा था। सूरज की रोशनी नदी पर सोना जैसा चमक रही थी। आखिरकार दोनों सुरक्षित दूसरी तरफ पहुंच गए। भोलू मन्नू की पीठ से उतरकर जोर से हाथ हिलाने लगा। दोनों मिलकर खुशी खुशी हंस पड़े। कैमरा नदी के दोनों किनारे दिखाता हुआ हवा में घूम गया। भोलू ने प्यार से कहा, शुक्रिया मन्नू, तुम बहुत अच्छे हो। मन्नू ने गर्व से सिर हिलाया, जैसे कह रहा हो, दोस्त का काम दोस्ती में ही होता है। अचानक मिट्ठू मोर दुखी सा नदी के पास खड़ा था। उसके पंख गीले थे और वो बिल्कुल नहीं उड़ पा रहा था। भोलू ने उसे देखा और तुरंत समझ गया कि मिट्ठू परेशान है। मन्नू भी धीरे से किनारे के पास आया। भोलू जोर से बोला, मन्नू, मिट्ठू को मदद चाहिए। मन्नू नदी के बिल्कुल करीब आकर रुक गया। मिट्ठू ध्यान से मन्नू की पीठ पर चढ़ गया। मन्नू बहुत प्यार से नदी क्रॉस करने लगा। भोलू पेड़ की शाख से दोनों को चीयर कर रहा था। मिट्ठू ने हल्का सा पंख झिलमिलाया, जैसे अब वो ठीक महसूस कर रहा हो। मन्नू मुस्कुराते हुए तैरता रहा। तीनों की दोस्ती और मजबूत होती जा रही थी। नदी पर धूप की चमक जैसे सोना बिखर रही थी। धीरे धीरे तीनों सुरक्षित के साथ दूसरी तरफ पहुंच गए। मिट्ठू ने अपने रंग बिरंगे पर फैलाकर खुशी में हल्का सा डांस किया। भोलू, मन्नू और मिट्ठू तीनों मिलकर जोर से हंस पड़े। दोस्ती का असली रंग चमक उठा। दोस्तों, अगर आपको ये प्यारी सी कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट स्टोरी में। नमस्ते।